गाइस एक बार एक लड़का प्रैंक वीडियो बनाते रहता है, वो कई लोगों के साथ में प्रैंक करता है। उसके बाद एक लड़का ट्रेन पर से जाते रहता है, उसके साथ प्रैंक करने लगता है। उसका जो हाल हुआ वो तो देखने लायक था। उसे देखने से पहले हे मेरे प्रभु, जो भी इस वीडियो को लाइक करे और चैनल को सब्सक्राइब करे, उसके घर में कभी धन की कमी मत होने देना। आगे का क्लिप खुद देख लो।